Hello, third class students. This is our first lecture of chapter 1, Air, Water and Weather from your EVS third term book. In this lecture, we will cover the topic Air, Water, Water Cycle and Weather by reading the chapter. Yes, we will do difficult words in notebook at the last. So, open the page number 3 in your book. Air, water and weather. Warm up. You have already done this activity at home. Now, you check with me. O U Y C D L. What comes here? C L O U D Y. It's cloudy. And next one is N Y W I D. What comes here? यहाँ पे क्या आएगा, ये क्या बना आपका N Y W I D? Yes, it's windy. W I N D Y. It's windy. Now, last one. Y N O W S. So, here write down S. N O W S. Snows. What comes here? Snows. In first, cloudy, second, windy, and third, snows. Now let's start the chapter. Air. Air is a present all around us. We breathe air, but we cannot see it because it is colorless and odorless. Odorless means gandhin, jisme khushbu nahi aati. We can only feel the presence of air when it blows. It is made up of several gases like oxygen, carbon dioxide and nitrogen. Oxygen, carbon dioxide and nitrogen. These are the names of gases which are all around us. It also contains dust particles and water vapors. Do you know? Nitrogen constitutes about 78% of the air. Means nitrogen वायु का लगभग 78% हिस्सा है. How much? 78%. Next topic is water. Water is a liquid without color, smell or taste that falls as rain and gets collected in lakes, rivers and seas and is used for drinking, washing, etc. पानी रंग, गंध या स्वाद के बिना एक तरल है जो बारिश के रूप में गिरता है और झील, नदियों और समुद्रों में एकत्र होता है, इकट्ठा हो जाता है और पानी पीने, धोने आदि के लिए उपयोग किया जाता है. लाइफ इज नॉट पॉसिबल विदाउट वाटर. 3/4 ऑफ द अर्थ सरफेस इज कवर्ड विद वाटर. हाउ मच ऑफ द अर्थ सरफेस इज कवर्ड विद वाटर? 3/4 ऑफ द अर्थ सरफेस इज कवर्ड विद वाटर. Water exists in nature in three forms: solid,
liquid and gas. You already know how many forms of water are there? Yes, three forms: solid, liquid and gas. Activity 1. Try to do this experiment and record your observation in the space provided. Backside at the page. Okay, take a jar and fill half of it with water. Place it on the table. Put 3-4 ice cubes into it. Observe the outer surface of the area. Listen, what will you observe? And you have to write with me your observation. Observation. So write down with me. Some small water droplets will appear, appear, appear on the outer surface of the jar. Some small water droplets will appear on the outer surface of the jar. And reason is the water vapor present in the air gets cooled down, forms water droplets on the surface of the jar. Basically, what happened? हवा में मौजूद जल वाष्प ठंडे हो जाता है और जार के सतह पर पानी की बूंदें बनता है. नेक्स्ट टॉपिक इज वाटर साइकिल. वाटर साइकिल डिटरमाइंस द वेदर एट अ प्लेस. वाटर साइकिल से ही मौसम बदलते हैं. थ्रू द दिस साइकिल वी कैन सी दैट इन नेचर वाटर कीप्स चेंजिंग इट फॉर्म्स. इस चक्र के माध्यम से हम देख सकते हैं कि कुदरत में पानी अपने रूप कैसे बदलता रहता है. विद द हीट ऑफ द सन वाटर फॉर्म द वाटर बॉडीज सच एज लेक्स, पॉन्ड्स, रिवर्स, ओशंस एंड लैंड इवेपोरेट्स एंड फॉर्म्स वाटर वेपर्स. सूरज की गर्मी के साथ झीलों, तालाबों, नदियों, महासागरों और भूमि जैसे जल निकायों से पानी वाष्पित हो जाता है और जल वाष्प बनाता है. These water vapors become cool to form tiny droplets of water.
These droplets together form clouds and falls in the form of rain. पानी की छोटी बूंदों को बनाने के लिए ये पानी के बाष्प शांत हो जाते हैं और ये बूंदें बादलों के एक साथ मिलकर बारिश के रूप में गिरती हैं. द रेन वाटर अगेन फिल्स द वाटर बॉडीज विद वाटर. वर्षा जल फिर से जल निकायों को पानी से भर देता है. Now see the picture on your screen. Through this picture, you can easily understand what is a water cycle. When the sun shines, water from the ocean heat up, rise in the form of water vapor, comes in contact with cold air, it cools down to form a tiny droplet. Tiny drops of water. These tiny drops become heavy and fall as a rain. The rainwater flows back to the oceans. This cycle of change is called the water cycle. Next is weather. The atmospheric condition of a particular place at a particular time is known as weather. जब कभी पर्टिकुलर प्लेस और पर्टिकुलर टाइम पर वातावरण में बदलाव आते हैं उसको हम मौसम वेदर कहते हैं. द वेदर पैटर्न एट अ प्लेस कीप चेंजिंग एवरी डे. द वेदर एट अ पर्टिकुलर प्लेस चेंज ड्यू टू फोर इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स. एक स्थान पर मौसम का पैटर्न हर रोज बदलता रहता है. ठीक है, किसी विशेष स्थान पर मौसम या वेदर चार महत्वपूर्ण तत्वों के कारण बदल जाता है. लिसन, व्हाट एलिमेंट्स आर दीज? सन, विंड, क्लाउड्स एंड रेन. लेट अस लर्न अबाउट देयर रोल इन डिटरमाइनिंग वेदर. सबसे पहले हम जानते हैं सन की भूमिका, सूरज की भूमिका. द सन प्लेज अ वेरी सिग्निफिकेंट रोल इन द चेंज ऑफ वेदर एट अ प्लेस. सूरज एक स्थान पर मौसम के परिवर्तन में बहुत सिग्निफिकेंट भूमिका निभाता है, महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है. On a clear, bright, sunny day, you feel very hot at noon, दोपहर में, as the sun shines brightly over your head, but in the morning and evening, the sun's rays are slanting and you feel less hotter. चमकदार धूप के दिन आप बहुत गर्म महसूस करते हैं. आप दोपहर के समय बहुत गर्म महसूस करते हैं क्योंकि सूरज आपके सिर पर चमकता है. लेकिन सुबह और शाम को सूरज की किरणें कम होती हैं और आप कम गर्मी महसूस करते हैं. द सन्स एनर्जी हीट्स द एयर, लैंड एंड वाटर. This results in the formation of wind, clouds and rain. सूर्य की ऊर्जा तपती हवा, जमीन और पानी है. इसके परिणाम स्वरूप this result in हवा, बादल और बारिश का निर्माण होता है. Next is wind. Wind, the blow of air caused by the sun results in the formation of wind.
सूर्य की वजह से हवा के झोंकों से हवा का निर्माण होता है. ड्यूरिंग समर व्हेन नो विंड ब्लोस इट मेक्स अस फील मगी एंड अनकंफर्टेबल. जब हवा नरम और कोमल होती है, सॉरी बेटा, ब्लोज इट मेक्स अस फील मगी एंड अनकंफर्टेबल. गर्मियों के दौरान, इन समर, जब कोई हवा नहीं चलती है, नो विंड, तो यह हमें अजीब और असहज महसूस कराता है. मगी मीन्स अजीब. When wind is soft and gentle, it is called breeze. जब हवा नरम और कोमल होती है तो उसे पवन कहा जाता है, means breeze कहा जाता है. सिनोनिम्स ऑफ विंड इज ब्रीज. ड्यूरिंग समर समटाइम्स हॉट विंड कीप्स द पीपल इंडोर्स. गर्मियों के दौरान कभी कभी गर्म हवा लोगों को घर के अंदर रखती है. ऑन द अदर हैंड, ड्यूरिंग विंटर द कोल्ड एंड ड्राई विंड एड चिली टू द कोल्ड वेदर. दूसरी ओर, सर्दियों के दौरान ठंडी और शुष्क हवा ठंड के मौसम में सर्दी और बढ़ा देती है. स्ट्रॉन्ग विंड्स एट टाइम्स रिजल्ट इनटू स्टॉर्म्स. अपरूट द ट्रीज, पोल्स, लैम्प पोस्ट एक्सेट्रा. कई बार तेज हवाएं, तूफान, पेड़, डंडे, लैंप पोस्ट आदि को उखाड़ देती हैं. हेयर यू कैन सी द पिक्चर ऑफ विंडी डे. आप देख सकते हैं जब हवा तेज चलती है तो पेड़ कैसे दिखाई देते हैं. नेक्स्ट इज क्लाउड्स. क्लाउड्स ऑल्सो ब्रिंग रेन, बट समटाइम्स द क्लाउडी डेज एंड नाइट्स आर क्वाइट वार्म एज द क्लाउड्स डोंट अलाउ द हीट ऑफ द लैंड टू स्केप. मीन्स बादल हालांकि बारिश लाते हैं, लेकिन कभी कभी बादल दिन और रात काफी गर्म होते हैं क्योंकि बादल भूमि की गर्मी से बचने की अनुमति नहीं देते हैं. ऑन अ हॉट समर डे, हाउएवर, थिक क्लाउड्स डोंट अलाउ द सन्स रेज टू रीच द अर्थ सरफेस, मेकिंग क्लाउडी डेज लेस हॉटर. गर्मी के दिन, हालांकि घने बादल सूरज की किरणों को पृथ्वी की सतह तक पहुंचने की अनुमति नहीं देते हैं, जिससे दिन कम गर्म होते हैं. यू कैन बेटर अंडरस्टैंड बाय दिस पिक्चर कैसे बादल रोक रहे हैं सूरज की किरणें को पृथ्वी पर जाने से. Now turn the page. Topic is rain. The rain on a hot summer day brings down the temperature. Rainy season in India is called the monsoon. एक गर्मी
गर्मी के दिन बारिश तापमान को नीचे लाती हैं, यानी कि बारिश जब होती है गर्मियों में तो टेम्परेचर जो है वो ऑटोमेटिकली नीचे आ जाता है. एक्सेस ऑफ रेन ब्रिंग्स फ्लूड्स, बारिश की अधिकता बाढ़ लाती है. देयर इज अ लॉट ऑफ डैमेज टू प्रॉपर्टी ड्यू टू फ्लूड्स, बाढ़ के कारण संपत्ति को बहुत नुकसान हुआ है. नाउ नेक्स्ट इज वेदर फोरकास्टिंग. इट इज द प्रैक्टिस ऑफ टेलिंग द डिस्क्रिप्शन ऑफ व्हाट द वेदर विल बी फॉर द नेक्स्ट फ्यू डेज. ये बताने का अभ्यास है कि अगले कुछ दिनों तक मौसम कैसा रहेगा, इसको कहते हैं वेदर फोरकास्टिंग. वेदर के बारे में कुछ अनुमान लगा के बताना. नाउ वी विल डू डिफिकल्ट वर्ड्स इन नोटबुक. सो ओपन योर नोटबुक एंड डेट then day. Here chapter 1, third term. Here C dot W. Here the chapter name. Here water and weather. So write down weather. Here write down difficult words. One number. Or dollars. Bin second number. Experiment. Third is observe. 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 ऑर्डरलेस मीन्स बिना गंध, जिसमें स्मेल नहीं आती. एक्सपेरिमेंट प्रयोग, ऑब्जर्व निरीक्षण. फोर्थ डिटरमाइन, निर्धारित. फिफ्थ कंडीशन, स्थिति. सिक्स नंबर सिग्निफिकेंट मीन्स महत्वपूर्ण, इंपॉर्टेंट. योर होमवर्क, राइट डिफिकल्ट वर्ड्स आफ्टर लर्न एंड डू ए पार्ट फ्रॉम योर book. Practice zone A, tick, write the correct choice. Number one, on a rainy day we use, think about what do we use, umbrella or cap. Second, on a cloud night dad gets rain, so he should take. Third, the puppy is shivering, switch on the AC or heater. This is your homework and you have to finish your work on time and send it to me on my
email ID, which is given to you on WhatsApp group. Subscribe this channel if you like my video, that it is this lecture. Goodbye. Thank you.